वेनेजुएला तैल को नहीं ट्रंप का बड़ घोषणा। पूरा विश्व को 5 कोटी बैरेल तैल बिक्री करबा अमेरिका। भारत को मध्य वेनेजुएला तैल क्रय करने को अनुमति मिलवा नहीं व्हाइट हाउस रे संकेत मिली। विश्वस्तरीय अस्थिरता मध्य व्हाइट हाउस सूचित करिछि से भारत को वेनेजुएला तेल किणवा को अनुमति देवा प्रस्तुत। ट्रंप प्रशासन जड़े वरिष्ठ अधिकारी यह कहते भारतर द्रुत बढ़ुवा विशाल शक्ति आवश्यकता को दृष्टि रखी अमेरिका भारत को पुणी थे वेनेजुएलार अशोधित तैल किणवा को अनुमति देवा प्रस्तुत कि नहीं पचरा उत्तर स्पष्ट हाँ थिला। अधिकारी जनक हाँ उत्तर देथिले, किंतु आहुरी मध्य कहिसेंती जे सूक्ष्म बिंदु गुड़िक एपर्यंत कार्य करा जाउछि। अधिकारी जनक अमेरिका शक्ति सचिव क्रिस्टोफर राइट को एक सांप्रतिक विवृत्ति को मध्य उद्धृत करिसेंती, जेउथिरे से कहिसेंती जे वाशिंगटन रे प्राय समस्त देश को वेनेजुएलार तेल बिक्री करबा को प्रस्तुत। फॉक्स बिजनेस सहित एक साक्षात्कार रे राइट कहिसेंती जे अमेरिका वेनेजुएलार तेल को विश्व बाजार को फेरिबा को अनुमति देउछि, किंतु एहा एक कड़ा नियंत्रित ढांचा अधीन रे हेबो। मार्केटिंग अमेरिका सरकार करिवे, अर्थ निर्दिष्ट अकाउंट को प्रवाहित हेबो। एही समय अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप शुक्रवार दिन तैल कंपनी अधिकारी सह एक बैठक करथिले। बैठक समय ट्रंप कहिथिले जे से खूब शीघ्र एक चुक्ति रे पहुंचिबे जहां निर्णय करिबो जे केउ अमेरिकीय तैल कंपनी गुड़िक वेनेजुएला जाई परिबे, जहार शक्ति भित्तिभूमि पुनः निर्माण करि परिबे। व्हाइट हाउस रे तैल कंपनी अधिकारी सह तांकर बैठक समय ट्रंप तांकर दाबी को दोहराइथिले जे अमेरिका कंपनी गुड़िक वेनेजुएला अति कम रे $100 बिलियन खर्च करिवे। ए बैठक समय ट्रंप वेनेजुएला रे सेमानक कार्य पाई सेना को मध्य प्रशंसा करथिले। मु सेना को धन्यवाद देवा को चाहूची, सेमाने एक महान काम करिसेंती, ट्रंप कहिथिले। ट्रंप एहा मध्य स्पष्ट करथिले जे वेनेजुएलार आउ एक वेनेजुएला तेल उपरे कोनोसी अधिकार नाही। से कहिथिले जे तेल कंपनी गुड़िक वेनेजुएला नुहे सीधा सड़क अमेरिका सहित कारबार करिवे। ब्यूरो रिपोर्ट, ATV ओडिशा लाइव।